बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। DTV के साथ मैं हूँ रुमैसा कुरैशी। नाज़रीन, आपको बताते चलें, हुकूमत पंजाब ने खांसी के 5 सिरप्स पर पाबंदी आयद कर दी। पंजाब हुकूमत ने आलमी इदारा सेहत की तरफ से जारी अलर्ट के रद्द-ए-अमल में खांसी के 5 नुकसानदेह शरबतों की पैदावार और फरोख्त पर पाबंदी आयद कर दी। ये सूबे में 2 माह के अंदर अद्वियात से मुताल्लिक दूसरा बड़ा स्कैंडल है। लाहौर में कायम दवासाज कंपनी के तैयार किरदा सिरप्स के अंदर अल्कोहल की एक बड़ी मिकदार पाई गई और इन अद्वियात में म्यूकोरिड, अल्कोफीन, एमोडोन और जिंसील शरबत शामिल है। ये बात इस वक्त सामने आई जब मालदीव की शिकायत पर आलमी इदारा सेहत ने तहकीकात की, जबकि ये अद्वियात खत्ते के दूसरे ममालिक को भी बरामद की जाती थी। सूबाई हुकूमत ने महकमा सेहत को हिदायत दी कि वो फौरी तौर पर अपनी टीमें रवाना करके मार्केट में मौजूद दवाओं के तमाम स्टॉक को कब्जे में लें और इन अद्वियात को बनाने वालों के खिलाफ तहकीकात का आगाज़ करें। इस हादसे से सितंबर में होने वाले वाक़े की याद ताज़ा करती, जिसमें मिलावट वाले इंजेक्शन लगाने की वजह से 80 से ज़ायद आंखों के मरीज बेनाई से महरूम हो गए थे। इसने सेहत के हुकाम की अद्वियात की तैयारी और डिस्ट्रीब्यूशन की निगरानी करने में संगीन गलतियों को बेनकाब किया।